जरा जोर से बात करो बेटा। मिला था आपकी सोचे थकती है तो मैं भी थकी हूँ। मैं अपनी फ्रेश हो गया खाना खा के मैं भी सोने जा रही हूँ। मैं ट्यूशन जाऊँगी तो फ्रेश हो। ओके, फिर आप बाद में बात करिए। ओके। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। अभी हम सारा को लेने जा रहे हैं। अयान बहुत बोर हो रहे हैं। अभी हम सारा को लेने जा रहे हैं उनके ट्यूशन। फिर हम सारा से मिलते हैं तो फिर हम आपसे बात करेंगे। ओके। तो अभी हम गाड़ी में बैठ गए हैं और गाड़ी में जी चाचा पेट्रोल डल जाएगा। तो अब हम सारा को लेने जा रहे हैं। आज मौसम बहुत बहुत अच्छा है और अयान का मूड। अयान हाय कर दो। अयान हाय कर दो। हाय करो। हाय कर दो। क्यों रो रहे हो? ओ नहीं। अयान आप क्यों रो रहे हो? आज मौसम आज मौसम कितना प्यारा है। और सारा आ गई है। और सारा क्यों रो रही हो? सारा आपने कैसा पढ़ा आज? मजा आया? 20 पेजेस चुराए। अच्छा सारा सॉरी, मेरा मोबाइल ख़राब हो गया था। मैंने चाचा को मोबाइल सही कराने भेजा था। और ये देखो, इनको देखना। अयान ये अभी सो के उठे। इनका मूड बहुत ऑफ है। पार्क चले पार्क। और हमने सारा के लिए रास्ते से समोसे। सारा को लग रही और अयान की जगह सारा ने खाए, सारा की जगह अयान ने खाए समोसे। अयान को पसंद आ गया समोसा। और सारा इंतज़ार कर रही है सैंडविच का। सारा अयान बताओ समोसा कैसा है? अयान अयान आ तो फ्रेंड्स अभी हम इधर पहुंचे हैं स्टोर पे। मैं समोसा खा रही हूँ चिचिंटा। और चाचा हमारे ड्राइवर चाचा रहे हैं पापा का सामान लेने। तो अभी वो आते ही होंगे। वो ढलत स्टोर में चले गए तो दबाएंगे। हम उनको वापस भेजेंगे और फिर हम अपनी जोर से बोलो। फ्रेंड्स अभी हमने अपने ड्राइवर चाचा को भेजा है तो वो पापा को सामान देने गए हैं। और ये रे पापा और इसी के साथ चाचा होंगे और वो ढलत शॉप पे चले गए हैं। और हमारा आनू भी बैठा हुआ है। अयान हाय कर दो। अयान तो बिल्कुल मूड में नहीं है। अयान शर्मा रहा है। मामा अयान शर्मा रहे हैं, देखिए। नहीं सुन समोसा। फ्रेंड्स अयान तो समोसा पसंद है। अरे उसके दांत नहीं। वही पीस ले लिया। फ्रेंड्स अभी हम लोग पहुंच चुके हैं। पापा ऑर्डर दे रहे हैं। फ्रेंड्स अभी हमारी आइसक्रीम आती हुई और मैं पापा के पास सीट पे बैठ गई और यहाँ पापा की गोदी में आ गया। और अभी हमने ऑर्डर कर दिया तो अभी आते ही आप देखा। और फ्रेंड्स बस सारा भी ऑर्डर नहीं किया। वो अच्छा मैं ये चीज़ बता रही हूँ, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ ये वीडियो देखते नहीं हंसना। मेरे दांत देखे कभी नहीं हंसना। यार एक्सक्यूज मी, मैगी दे दो देखिए बुलाया। आप डिसाइड करो क्या कौन सी वाली कौन सा। बंद कर दो उसको। फ्रेंड्स अभी वो देखा अयान बहुत रो रहा था। हमने आलू वाली फ्रेंच फ्राइज बनाए हैं। हां आलू वाला फ्रेंच फ्राइज। और किस चीज को? सारा आगे वाला करो। हेलो मां क्या बता। फर्स्ट बटन दबाओ फर्स्ट। मुझे दबाओ। हां इसके वाला। सारा उधर बटन दबाओ पकड़ो। कस के। सारा यहां पे शेयर करो। अयान फ्रेंड्स अभी यहाँ से हमें फ्रेंच फ्राइज बनवाए हैं। सारी छोटे बड़े एक ऑर्डर नहीं ले रहा इस आदमी के चक्कर में। चले यहाँ तो ये खिलाते हैं यार ये को प्लीज पीछे लेके खिला लो। तो भाई सारी खोल लो। खुश आनू ओके। अच्छा क्या हुआ? ये सबसे पहले इसका YouTube चैनल है उसी की आई है। हमारा तो नहीं है। अयान की बहन दोनों का साथ। आप तो आप पहले
मैंने भी इसी पे रिएक्शन लिखी। अयान कैसी है? मम्मा सारा कैसी है? पीनट भी ठंडे हैं और टोन बहुत अच्छा है। स्वीट क्रीम की कोन्स बहुत जबरदस्त है, आप लोग भी ट्राई करिएगा। फ्रेंड्स मेरी नानी इधर उधर ना, मेरी नानी का घर है उधर, जब फूड पेंडर वाला रिक्शा है ना उसके आगे। सारा सही है, हम दिखा देंगे नानी का घर भी। ऐसे ही अयान, अयान आपको पसंद आई? अयान तो फ्रेंच फ्राइज खा रहे हैं। अयान कैसे हैं फ्रेंच फ्राइज? ओह एक मिनट आ लो आपके होल्ड करेगा होल्ड। ये अयान का कप है, लेकिन अयान हाथ मार रहे हैं। पहले हम अयान को खिलाते हैं, फिर मिलते हैं। ओके। तो फ्रेंड्स अभी फिनिश होने वाली है, मैं आधे घंटे में फिनिश होगी, मैं थी आज तक और अभी सब हमने ड्राइवर चाचा को भेजा है नान लेने के लिए, तो अभी वो आते ही होंगे। देखिए उधर से यहाँ पे बिछड़े होंगे। और हाँ फ्रेंड्स अभी हम आधे घंटे में ये खत्म हो जाएगी, जैसे खाने में बहुत टाइम लगता है। हम अभी मैं ये खाते मिलती हूँ। और फ्रेंड्स अभी हम चाचा आते ही होंगे और मुझे ऐसे भी खत्म होने वाली हूँ, और हम मैं खाने के बाद मिलती हूँ खत्म। और हाँ घर में मिलता है। खेते आ गया, इधर मुँह करो, जोर से बोलो। अभी हम घर आ गए हैं। नहीं हमारे माली चाचा गाँव गए हैं ना, वो आएंगे तो ये इसकी सफाई करेंगे। अच्छा हमने वो नेस्ट तो दिखाया नहीं, वो चिड़िया का नेस्ट है, लेकिन अभी वो सो रही होगी, हम कल दिखाएंगे। हमारा डेट ना ब्लॉक हो गया और मुझे ना बहुत थकान है। सो जाओ। और ये दरवाजा भी नहीं खुल रहा है। ये क्या हो गया? अब यहाँ पे बैठ के हम वेट करते हैं। अयान, अयान को बहुत मजा आता है। हाँ सारा पापा खोलने की कोशिश कर रहा है। हाँ नहीं, उस तरफ से भी वो लॉक है। नहीं बेटा लॉक है, मैंने लॉक कर दिया था। खुला और गेट लॉक हो गया है। मैं ट्राई कर और ये मुझसे खुल गया, लेकिन मुझसे खुल गया। और हम घर पे आ गए हैं। सारा आप चलिए जल्दी से, कल की स्कूल की तैयारी करिए। अयान कितना खुश हो रहा है। तो अयान सारा की पिटाई कर रहा है। सारा मैंने नरगिसी कोफ्ते बनाए हैं और शामी कबाब बनाए हैं। अयान सारा आपको तो बहुत नींद आ रही है, जल्दी से खाना स्टार्ट करो। और मैंने नरगिसी कोफ्ते बनाए हैं। भूख नहीं है? चलो सही है। ये और अंडा चने भी हैं, अंडा चने खाओगी? चलो सही है। शामी कबाब भी है सारा, लंच में ले जाना। ओके जाओ, पापा को पानी ला के दो, मैं अयान को खाना खिलाती हूँ। बेटा शामी कबाब कल लंच में ले जाना। सारा को बहुत ज्यादा नींद आ रही है। इंशाल्लाह कल मिलेंगे। अल्लाह हाफिज। खाने की अयान खाना खाते हुए अयान की शरारतें। अयान और अयान को कैंडी की बोतल नजर आ गई है अपनी। और अयान स्टार्ट है खाने के टाइम पे। अयान मैं खोल के दूं? अयान मम्मा खोल दे, मम्मा खोल दे। एक मम्मा को भी दे दो, एक मम्मा को भी दे दो।
दूं? ये अयान क्लैपिंग करनी थी। अयान क्लैप करें हम। विशाल आप क्लैप करो, क्लैप करो अयान के लिए। वाह, अयान ने शेयरिंग करी।